अरे ड्राइवर ड्राइवर ड्राइवर, क्या लड़का है ड्राइवर? तुम क्या जानो ड्राइवर की कीमत? साला घर वालों की जिम्मेदारियां उठाते उठाते हमें यार अपनी खुशियां कुर्बान करनी पड़ती है। एक दिया जलाने के लिए हमें रात और दिन जलना पड़ता है, तब जाके घर पे दिया जलता है। और घर वालों को खाना खिलाने के लिए खुद हमें